नमस्कार, सादर प्रणाम, जय बद्री विशाल। मान्यवर, बरसात का आजकल बारिश आ रही है हर जगह। तो जैसी बारिश आती है तो हम क्या करते हैं, जो ग्रामीण क्षेत्रों में रह रहे हैं वो चूल्हे पे चले जाते हैं, आग जलाते हैं। और जो जैसे बाजारी क्षेत्रों में जहाँ आग जलाने का नहीं, वो अपना हीटर लगाते हैं या रजाई के अंदर चले जाते हैं। लेकिन कई लोग जैसी बारिश आती तो उनकी नींद हराम हो जाती। उसी प्रकार से देवभूमि उत्तराखंड जनपद चमोली नगर पालिका कर्णप्रयाग के अधीनस्थ वार्ड नंबर 7 ऊपर बाजार रामलीला मैदान के नज़दीक में आप जो है इस इलाके को देख रहे हैं। यह सन 2009 से बिल्कुल यानी इस अवस्था में है कि हर बरसात का इंतजार होता है कि कब ये जो है यहाँ से चले जाएंगे। तो महोदय, आपको बताते चलें कि इससे लगभग 11 से 15 परिवार जो है प्रभावित होने के आसार हैं, हो भी रहे हैं। लेकिन नगर पालिका कर्णप्रयाग, एसडीएम कर्णप्रयाग, जिला अधिकारी डीएम चमोली, सीएम उत्तराखंड, विधायक कर्णप्रयाग विधानसभा क्षेत्र, इन सबको मामला संदर्भित करने के बावजूद भी किसी के कान में जू नहीं रहेंगी। वही फिर भ्रष्टाचार की पराकाष्ठा सामने आ जाती है कि आज देश के जो है इस कोने में उस कोने इतने लोगों को ये दे दिया, उतने लोगों को वो दे दिया है, लेकिन धरातल पे क्या दे दिया हम उसको प्रत्येक दिन आपको दिखाने का प्रयास करते हैं। अब फिर लोग कहेंगे कि भाई तुम सरकारों के विपक्ष में है। सरकारों के विपक्ष में नहीं। 2009 में किसकी सरकार थी, वर्तमान में किसकी सरकार है, इससे पहले कितनी सरकारें आई और गई, लेकिन इन लोगों को ऐसा रोना हो रखा है कि किसके पास रोए, पक्ष के पास रोए या विपक्ष के पास रोए। इतने लोगों को मामला संदर्भित करने के बावजूद भी जब कहीं पर काम नहीं होता है तो आप उस प्रदेश, उस देश, उस क्षेत्र की क्या स्थिति समझेंगे, आप भली भांति लगा सकते हैं। महोदय, आप देख सकते हैं, एक बार नज़दीक से आपको दिखाने का प्रयास करेंगे। भगवान न करे यदि कोई 2013 जैसी आपदा आ गई तो यह पूरा घर इस इलाके के जो है लोग नीचे सड़क में, और सड़क से भी जो है जब इसका भार पड़ेगा तो नदी के किनारे पे ये सारे लोग होंगे। लेकिन बड़े अफसोस की बात है, जिन जनप्रतिनिधियों को हमने अपना अमूल्य वोट देकर उस गद्दी में पहुंचाया, आज वही हमारी सुध लेने के लिए तैयार नहीं है। क्यों नहीं है? हमने पहले भी बताया था कि यहाँ पर उन्हीं लोगों की सुनी जाती है जो आगे पीछे घूमे, चमचागिरी करेंगे, चटुकारिता करेंगे, या शासन प्रशासन में बैठे हुए लोगों का उनका 1 रुपया बचाने के लिए सरकार का यानी जनता का जो है 1000 रुपया खर्च हो जाता है साहब। और पहले भी बताया हमने, यही कर्णप्रयाग में शासन प्रशासन में बैठे हुए लोगों की खाली जमीन में 9-9, 10-10, 12-12 लाख की जो है दीवारें लग गई हैं। क्योंकि सुभाष चंद्र बोस का एक नारा था कि तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। यहाँ ठीक उसके विपरीत ये हो रखा है, आप हमें लाभ दो, हम तुम्हारी रिपोर्ट को दबाएंगे। लेकिन महोदय, रिपोर्ट इतनी जल्दी दबने वाली नहीं है किसी की। इसको मैं अभी सूक्ष्म शब्दों में जो है आपको अवगत करा रहा हूँ। लेकिन जिन लोगों की पीड़ा है, उनकी पीड़ा क्यों नहीं समझी जा रही? इसलिए नहीं समझी जा रही, ये कहीं पे किसी की चटुकारिता करना या इनके स्वभाव में यही नहीं होगा। अब इस प्रदेश में, इस क्षेत्र में ये होगा कि जो राम साहब, नमस्कार साहब आइए बैठिए, चाय पीजिए वगैरह वगैरह करेंगे, क्या उन्हीं का काम होगा? जो आओ भगत करेंगे, जो दिन रात आपके जो है जी हुजूरी करेंगे, उन्हीं का काम होगा क्या? बड़े असमंजस का और आश्चर्य का विषय है। यदि यहाँ दीवार नहीं लगती है, भगवान न करे ऐसी जो है आपदा आई, तो यह मकान के साथ साथ अन्य 11 परिवार प्रभावित होंगे, और इसके ठीक ऊपर से जो है सड़क भी प्रभावित होगी। और आने वाले समय में यदि इसको रोका नहीं गया तो ये हमारे उत्तराखंड में सिरोबगढ़ कहा जाता है, जहाँ पे जैसे भूस्खलन होना तो उसको सिरोबगढ़ की जो है संज्ञा दी जाती है। तो ये जो है दूसरा सिरोबगढ़ बन जाएगा। लिहाजा नगर पालिका को यथाशीघ्र इस पर संज्ञान लेना चाहिए। और लगभग ऐसा नहीं है कि कोई जो ये उत्तराखंड के बनने के बाद ये लोग यहाँ पे रहते हैं, ये लोग लगभग 100 साल इन लोगों को यहाँ पर हो गया है। तो चौथी पीढ़ी अभी इनकी यहाँ पे रह रही है। तो इन लोगों को
इसका जो है लाभ मिलना चाहिए। लाभ का तात्पर्य कोई ये नहीं कह रहे कि हमें मुआवजा दो, लेकिन ये कह रहे हैं कि यहाँ से जो है आप यथा जैसे ऊपरली तरफ दीवार बनी है उससे जो है उस क्षेत्र की जो है मजबूती रह गई। अच्छी बात है, आपने ये कार्य किया, जिसने भी ये कार्य किया तो उसके लिए सराहनीय है कि इस प्रकार का उन्होंने कार्य किया। तो वो तसल्ली से जो है अपनी रात गुजारते हैं, बरसातों में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इस तरफ की जो है जैसी बारिश आसमान में बादल आए तो इन लोगों की नींद उड़ जाती है कि पता नहीं कब जो है हम यहाँ से धराशायी होंगे। तो आदरणीय खंडूड़ी जी हैं यहाँ पर, तो खंडूड़ी जी आपने जो है मामला कहाँ कहाँ संदर्भित किया था, इसके बारे में जो है आप अवगत करा दीजिएगा। मैंने कनवाल जी 2010 में कोई आपदा आई थी जी, उसमें जो विधायक थे उसको हमने नोटिस दिया था, ठीक, एसडीएम साहब जी, डीएम साहब जी। अब मजे की बात यह है कनवाल जी की 2013 में हमको इस मकान को खाली करने का आदेश मिले थे। ठीक, हमने ये भी कहा था कि हम कोई रिफ्यूजी नहीं यहाँ पे, बिल्कुल, पहले हमारे मकान बने फिर ये रोड बने जी, बिल्कुल, ऐसे नहीं कि पहले रोड बने फिर हम बसे, बिल्कुल, पहले हमारे मकान थे तब रोड बने जी, और रोड के कटाने के कारण हमारे मकानों को खतरा पैदा हुआ। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और उस समय हमारे बुजुर्ग लोग सीधे साधे लोग थे, बिल्कुल थे, जमीन बहुत दूर थी, लेकिन धीरे धीरे चौथी पीढ़ी तक आके शक्ति आ गई और आज हमारे मकान के दहलीज तक पहुंच गई। बिल्कुल। मैं कनवाल जी आपको जो बता दूं जी कि हमारी 4 पीढ़ी की कमाई यही लगी हुई है। बिल्कुल। और हमें ये समझ में नहीं आ रहा कि हम बच्चों को पढ़ाएं कि कहाँ जाएं, कि अपने को बचाएं। बिल्कुल। और कल के 2 दिन के ये जाड़ों बरसात बिल्कुल, जाड़ों के बरसात में पत्थर गिरे तो आप बिल्कुल बिल्कुल कल्पना कीजिए कि अगर 13 की वाली आपदा आ गई, सही बात, तो हमारा तो ये जमीन जोत खत्म हो जाएगा। सही बात, सही और मुझे लगता है अगर इस साल इसमें कोई कार्य नहीं हुआ तो हमारे इन मकानों का आखिरी साल। बिल्कुल बिल्कुल। भगवान ने करे कोई ऐसी घटना घटे, लेकिन मैं अपने दिल से बोलता हूँ कि अगर इस साल रोकथाम नहीं हुई तो हमारे इन मकानों का आखिरी साल है। जी जी। और मैं बोला जाता हूँ विधायक जी को, सांसद जी को, मुख्यमंत्री जी को, अगर आपने इस पे काम नहीं किया तो हम आपके तमाम चुनावों का बहिष्कार कर देंगे। बिल्कुल बिल्कुल, सही बात, पोस्टर लगवा देंगे, सही बात, और जनहित में जागरूकता करेंगे लोगों के अंदर। जब तक कार्य नहीं होगा तब हमारे पास वोट लेना आए, नाम से वोट की बात करें। बिल्कुल। धन्यवाद जी, क्या करेंगे बताओ रहे ना, बिल्कुल सही रात को नींद नहीं आ रही है। जी जी। एक पत्थर गिर रहा है, जी जी, बच्चा कहता पापा पत्थर गिर गया। बिल्कुल। अब बच्चा पढ़े, यहाँ देखे। तो ये जो है ये सरकार मंदिर बना, अच्छी बात आपने मंदिर बनवाया, लेकिन पहला मंदिर तो हमारा मकान है ना। सही बात। मकान नहीं तो हम झंडे कहाँ लगाएंगे? सही बात, बिल्कुल बिल्कुल। अगर मकान नहीं रहेगा तो आगे झंडे कहाँ लगाएंगे? सही बात, बिल्कुल। पहले मकान, पहले पब्लिक, सब कुछ चाहिए, बिल्कुल। मंदिर चाहिए, मस्जिद, सब चाहिए, लेकिन पहले आदमी की सुरक्षा चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, सही बात। इसमें तो और भी है कि जैसे यहाँ यदि दीवार नहीं गई, माना कोई पत्थर ऐसे, तो नीचे वाले सड़क वाले के लिए खतरा है। धन्यवाद जी, नीचे 2-3 घर है इसके नीचे जी, उनकी भी रात की नींद हराम है। बिल्कुल बिल्कुल। ये कब इतने बड़े बोल्डर गिरे कि उनकी भी रात की नींद हराम है। बिल्कुल बेचारे वो भी लगे हुए हैं। सही बात, सही बात। हम भी लगे हुए हैं। मतलब 11 से 15 परिवार तो यहाँ प्रभावित हैं। 15 परिवार पूरे से प्रभावित हैं जी, और नीचे के जो है अलग है, 4 परिवार नीचे का। और आपने ठीक कहा था जी, अगर इस पे कार्य नहीं हुआ जी, आने वाले समय का सिरों बगड़ है। बिल्कुल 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 बिल्कुल। और बिल्कुल मकान के बराबर में एनएच जुड़ा हुआ। जी जी, बिल्कुल। ये भी आप ही ने डाला खबर? ये सब साहब, ये तो 2010 से लगातार पड़ा है ये। अच्छा, ये हर साल ये पड़ा ही रहता है परमानेंट। अच्छा, मतलब जैसे ये पुराना हुआ था आप फिर दूसरा डालते हैं। ठीक कह रहे हैं आप। जो है कि अब आप एक दुकान चलाते हैं, कितनी बिक्री होती है कि जो आप मतलब मैंने हर साल में एक तिरपाल लगभग जो है 2-4-5 हज़ार रुपये का तो तिरपाल आ जाए। कनवाल जी, तिरपाल सुनो कि यहाँ दुकानदारी पे ध्यान किसका है? जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। 3 दिन की बारिश में दुकान में थोड़ा ध्यान था, ध्यान तो यहाँ था। 12 बजे आ रहे यूँ देख रहे का टूर तो नहीं गया, 3 बजे 4 बजे देख रहे का टूर तो नहीं गया, बिल्कुल। रात 10 बजे तक देख रहे का टूर तो नहीं गया। इसका ध्यान है साहब। सही बात। बच्चे पढ़ नहीं पा रहे हैं, सही बात है। हम दुकानदार नहीं कर पा रहे हैं, सही बात। जो हमारे भाई बंद लोग प्रवासी देहरादून में रह रहे हैं, उनको अलग चिंता, उनको भी टेलीफोन कर रहे होंगे कि भाई बारिश कितनी भाई को टूट फूट तो नहीं भी, वो उल्टा उल्टा परेशान है। बिल्कुल बिल्कुल। तो किससे रोए हैं? जब किसको बोले? इतने आपने इतने विभागों को, इतने जनप्रतिनिधि को, इतने जो है शासन प्रशासन को मामला संदर्भित कर दिया है, तो बड़े ताजुब की बात है कि किसी के कान में जूं तक नहीं रेंग रही है कि इस स्पॉट पे डीएम साहब, एसडीएम साहब, विधायक और जो इनकी टीम आई थी रुड़की से जी, वो सब मुआयना करके चले गए हैं। अच्छा। सब देख के चले गए हैं, आश्वासन पे आश्वासन। अगले महीने 2-3 महीने बाद, 4 महीने बाद इस साल, लेकिन कोई सुध लेने वाला नहीं है। बिल्कुल। अब 3 महीने बाद फिर जो है आपका बरसात शुरू हो जाएगा, 3-4 महीने बाद। 3 दिन की बारिश में साहब इतने बोल्डर गिरे, आने से सड़क में दिख रहा है। 3 दिन के जाड़ों की बारिश होती है। बिल्कुल सही बात है। तो बरसात में तो हम सो ही नहीं पाएंगे। जी जी जी, तो बताओ किससे बोलेंगे? बिल्कुल सही बात है। और कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी यहाँ पे, इतनी बड़ी बात नहीं। यदि अभी यहाँ पे इसको रोका गया तो ठीक है, ठीक है। और नहीं रोका गया तो ये सड़क क्या उसके ऊपर तक जो है, ये आपको मैंने एक चीज बोल दी कि ये भविष्य इन मकानों का ये अंतिम बरसात होगा। बिल्कुल बिल्कुल,
सही बात। ये मैंने क्लियर कट बोल दिया, अगर इन मकानों को अंतिम प्रसाद होगा और 14 परिवार जी कर्णप्रयाग शहर से जो है पलायन कर जाएंगे और वो नीचे के भी बिल्कुल। तो मान्यवर जो है ये है जनप्रतिनिधि और शासन प्रशासन की लापरवाही और अनदेखी। फिर भगवान न करे, भगवान बद्री विशाल की कृपा इन पर बनी रहेगी, ऐसा नहीं होगा कि तो फिर जो है क्या होता है, पहले सावधानी बरतेंगे नहीं, फिर उधर से कहेंगे जी इनको इतना दे दो, इसको इतना दे दो, जैसे कि चमोली में वो करंट वाला हादसा हुआ। फिर हेलीकॉप्टर से आएंगे, फिर केंद्र से कहेंगे फलाने मंत्री ने बड़ा वो जताया, इसने वो जताया, लेकिन जब सब कुछ कुशल है, जब संभलने की नौबत है, तब कोई नहीं जताएगा, तब कोई। अब इस पे 15-20 जो लगा दो आप इस पे। जी जब ये मकान टूट जाएगा तो क्या करना, फिर क्या करना, बिल्कुल बिल्कुल सही बात। तुम्हें 1-2 लाख क्या करें, 1-2 लाख सही बात है। इतनी पैतृक संपत्ति चले गई हमारी जी, चौथी पीढ़ियों का हमारी, जान का नुकसान होगा, माल का नुकसान होगा, 4 पीढ़ियों का पैसा लगा इन पे। जी जी बिल्कुल। और ये हमारी धरोहर है, पैतृक संपत्ति हमारे साथ, ये आसवार है हमारे को। सही बात है, रात सो नहीं पा रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल क्या करें, सही बात है। ये देखिए, ये भी इसी से प्रभावित हुए, सब इससे प्रभावित है। ये देखिएगा, ये सब प्रभावित है। और ये स्थिति है धरातल की, लेकिन सुनेगा कौन और कौन कहेगा और किसको कहेंगे, किस भाषा में कहेंगे। इतना जो है सारे कार्यालयों के चक्कर काटते काटते जो है महोदय थक गए 2010 से। लेकिन अब इनका भी कहना ठीक है कि बच्चों को हम देखें, अपनी दुकानदारी देखेंगे, कार्यालय का चक्कर काटें कि यह आंधी देखें बारिश के समय पर। ये बड़ी विडंबना है हमारे क्षेत्र की। लेकिन मैंने पहले भी कहा कि जिनका दबदबा है, जैसे कह रहे हैं बृजभूषण शरण सिंह जी ने कहा था कि दबदबा था, है और रहेगा, तो वैसे ही है। जिसका दबदबा है तो उसका 1 रुपये का जो है नुकसान भी नहीं होगा। वहाँ पे पहले जनता के टैक्स के 1000 रुपये लग जाएंगे, जैसे हमने आपको पहले भी बताया। तो मेरा निवेदन है संबंधित नगर पालिका से, मुख्यतः नगर पालिका से ये कार्य होना चाहिए। लेकिन इसमें जो है इनकी विधायक हो, चाहे सांसद हो, चाहे जिलाधिकारी हो, उप जिलाधिकारी हो, इनकी सहभागिता और इनका हस्तक्षेप होना अति आवश्यक है। अब होगा कनवाल जी, आपको हम परसों जो है एडीएम साहब से मिलने गए थे जी, तो एडीएम साहब ने ओ साहब को बोला ठीक कि आप इसकी 2 दिन में मुझे पूरी रिपोर्ट दे के दो, ठीक, कि इसमें कितना पैसा लग रहा है, ठीक है, कितने मकान से प्रभावित हो रहे हैं, अगर हम नहीं बनेगा जी तो क्या नुकसान होगा। बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन आज तक जो है पालिका ने वो रिपोर्ट एडीएम साहब को नहीं दी। महोदय मैंने सुना था क्या आपको दिखाया भी था कि जब डॉक्टर रंजीत सिन्हा यहाँ पर उस क्षेत्र में आए थे, ITI क्षेत्र में, तो उस समय उन्होंने यहाँ के उप जिलाधिकारी, तहसीलदार, लोक निर्माण विभाग गोचर को बहुत लताड़ा था। लेकिन फिर वही, मुझे लगता है कि ये मामला एक बार आपदा सचिव को मामला संदर्भित करना पड़ेगा। और कह रहे थे कि जो यहाँ पे जिलाधिकारी भी रहे, लेकिन वो बड़े कर्तव्यनिष्ठ और ईमानदार व्यक्ति हैं, सुलझे हुए व्यक्ति हैं। तो मैं इस मामले को उनको संदर्भित करूंगा कि फिर यदि ऊपरी लेवल में जाएंगे तो फिर नीचे लेवल के कहेंगे जी आपने हमको गाली खरा दी। ये हमारा पहाड़ में आधा से ज्यादा काम बिगड़ता है मुख मुलियाजा से। मुख मुलियाजा ही है ना सर? मुख मुलियाजा कि बोलो साहब छोड़ो, और वो छोड़ो ही में आज जो है सबके परिवार तबाह हो रहे हैं, घर तबाह हो रहे हैं। तो मेरा नगर पालिका, जिलाधिकारी चमोली, उप जिलाधिकारी कर्णप्रयाग विधानसभा क्षेत्र के विधायक और सांसद, गढ़वाल सांसद से निवेदन है कि आदरणीय खंडूड़ी जी के जो है परिवार की सुरक्षा के लिए आप कोई ना कोई कदम उठाएं। अभी 14 साल हो गए हैं निवेदन करते करते, लेकिन अब उनका कहना है कि यदि ऐसा नहीं होगा तो सारे चुनावों का बहिष्कार करेंगे। कहते हैं कि गढ़वाल में सीधी उंगली से घी नहीं निकलेगी तो टेढ़ी करनी ही पड़ेगी। सही बात है साहब, क्या करेंगे तुम लोग? तो मेरा निवेदन है अभी भी, और मैं भी अपने स्तर पर जो है डॉक्टर रंजीत सिन्हा को जो है मामला संदर्भित करूंगा। इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ। हार्दिक आभार, धन्यवाद, जय बद्री विशाल, सादर प्रणाम।